अस्सलाम वालेकुम, माई सेल्फ फ्रीहा। वेलकम टू आवर किचन विद फ्रीहा। आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी आलू और मटर का पुलाव और साथ सैलेड। आप इस तरह से इसको ट्राई कीजिएगा, आपका बहुत ज़बरदस्त बनेगा। तो अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो उसको ज़रूर लाइक करें और प्लीज़ साथ में ही बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। चलिए अब हम चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। ये ली हैं चीज़ें मैंने आलू मटर का पुलाव बनाने के लिए। ये मैंने कढ़ाई ली है। अब मैं एक पैन ले रही हूँ ऑयल भरी हुई। ऑयल को थोड़ा गर्म होने दूंगी। चलिए अब इसमें एक प्याली प्याज की डाल दें। प्याज फ्राई करें जब तक ये ब्राउन ना हो जाए। मैं बना रही हूँ आलू मटर का पुलाव, बहुत ही ज़बरदस्त। प्याज का कलर ब्राउन हो चुका है। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी लहसुन का पेस्ट। ये है 2 टेबल स्पून। थोड़ा सा पानी ऐड कर दें। जैसे जो है हमारा अच्छे से भून गया है, अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी टमाटो। है 1 मीडियम साइज का लार्ज टमाटो। टमाटर अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब मैं इसमें ऐड करती हूँ गरम मसाला। गरम मसाला गरम मसाला से भून गया। अब इसमें ऐड कर दूँगी सॉल्ट। यह 2 टेबल स्पून सॉल्ट। यह 1 टेबल स्पून रेड चिली। यह है हाफ टी स्पून। यह है 1 टेबल स्पून कोरिएंडर। अच्छे से मिक्स करें। सारा हमारा चीज़ भून के है, मिक्सचर रेडी हो चुका है। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी पनीर। यह है मटर। इसको आप अच्छे से भून लें। तो 2 मिनट के लिए आप इसको फ्राई कर लें। मटर अब अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी पोटैटो। ये 2 मीडियम साइज के पोटैटोज थे। इसको भी अच्छे से बस थोड़ा सा आपने इसको भूनना है, थोड़ा सा नहीं गाला, ताकि ये जो है दम नहीं गलेंगे। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही ये ट्रेडिशनली भी यूज़ होती है, बहुत ही इजी है, बहुत ज़बरदस्त बनी हुई है। पोटैटो को भूनते हुए 3 मिनट हो चुके हैं। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी ये ग्रीन गार्लिक का ऊपर पार्ट है। ये इसको मैं 2 मिनट भूनूंगी या 1 मिनट बस। इसमें मैं डालूँगी ग्रीन चिली वगैरह। चलिए अब इसमें ऐड कर दें ग्रीन चिलीज़। मैंने 4 लिए थे।
इसको अच्छे से भूनें 1 मिनट के लिए। हम इसमें ऐड कर देंगे अदरक, ये 2 टेबल स्पून। वन बाउल राइस का था तो इसमें ऐड कर दूँगी 2 बाउल वाटर। देखिए इसमें अब बॉयल आ चुका है। अब मैं इस पॉइंट पे इसका सॉल्ट चेक करूँगी और उसके बाद मैं ऐड कर दूँगी अपने राइस। सॉल्ट बिल्कुल ठीक है। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी राइस। ये है राइस, मैंने डिप कर लिए थे इसको फॉर 1 आवर। राइस को जितना आप डिप करेंगे उतना अच्छा राइस आपका बनेगा। राइस डालने के बाद 5 मिनट इसको बॉईल करें, फिर इसको दम देना है। जब पानी थोड़ा सा रह जाए तब इसको हम दम देंगे। देखिए थोड़ा सा राइस नजर आ रहे हैं। अब इस पॉइंट में मैं इसको दम दे दूँगी और इसकी जो फ्लेम है वो मैंने लो कर दी है बिल्कुल। दम दूँगी इसको 15 मिनट के लिए। ये चीज़ें ली है मैंने सलाद बनाने के लिए। पहले मैं लूँगी खीरे, मैंने शेप में काट लिया था इसको। ये 2 खीरे हैं मीडियम साइज़ के। इसके बाद मैं ऐड कर दूँगी प्याज। ये भी 3 है मीडियम साइज़ के प्याज है तो मैंने काट लिया था और सॉल्ट के साथ लगा के और उसको वॉश किया। अब मैं इसमें मीट ऐड कर दूँगी। इसको मैंने शेप में काटा है। हाफ बाउल था ये। इसके बाद मैं ऐड कर दूँगी ग्रीन चिली। ये 1 मीडियम साइज़ की है ग्रीन चिली। और इसमें ऐड कर दूँगी मैं लेमन। ये 2 ली है मैं लेमन, क्योंकि इसमें आज का रस नहीं होता तो ज़्यादा, इससे मैं इसमें 2 डालूँगी। लेमन मैंने डाल दी है। अब ये मैंने 1 पिंच लिया है काली मिर्च और ये भी है। मैंने हाफ टी स्पून लिया है सॉल्ट, इसमें ऐड कर दूँगी। ये राइस के साथ बहुत ज़बरदस्त लगता है सैलेड, आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अच्छे से मिक्स कर लिया है, ये रेडी है हमारी सैलेड। राइस के साथ ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब इसको 15 मिनट्स हो गए हैं। मैं इसको लिड रिमूव कर दूँगी। चावल हमारे बन के रेडी है, बहुत ज़बरदस्त बने हुए हैं, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। देखिए अच्छे से गल गए हैं, बहुत ज़बरदस्त खुशबू आ रही है। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मेरे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आपके राइस कैसे बने हैं। और प्लीज़ साथ में मेरा चैनल सब्सक्राइब भी कर दें और वीडियोस लाइक भी कर दीजिएगा। मैं इसको डिश आउट करके बताती हूँ। राइस मैंने डिश आउट कर ली है, बहुत ज़बरदस्त बने हुए हैं। और ये सारा हमारी सैलेड जो मैंने प्रिपेयर किए थे, इसके साथ खाएं, मज़े से एंजॉय करें।